Welcome to the Future Tech Spotlight online learning platform. Good morning, students. So here we have, in previous lecture, we have learned how we can, what is first of all heuristic function is. So now that is based on our problem statement, we can take any of the approach and based on that, we can define the function. So that is what the heuristic function is. And under this function, there are various algorithms and we have already seen hill climbing algorithm with three variation. And then after we have also seen three problems with this hill climbing algorithm. Then we have also discussed one of the algorithm that is best first algorithm. Okay, so that is best first algorithm is nothing but a combination of what? BFS and DFS. So here best first, breadth first and depth first, both we are using and that way we are getting the best path. That is what the best first search. Okay, now in depth first search, which data structure we were using? A stack. So and in breadth first, which data structure we are using? Queue. That is front and rear elements are there, and exactly like in ticket booking queue, whatever is happening, that way we are inserting and deleting the element. Okay, so that is what the queue data structure we are using with the breadth search algorithm. Now in best first algorithm, where we are using the depth and breadth both, priority queue. So in this priority queue, very good Himani, Adarsh, priority queue mein hum log kya kar rahe hain? In priority queue, we are inserting and deleting element from the front, first of all. And whenever we are adding its neighbor, then all the time we are adding neighbor in which order? Ascending order. Clear? So ascending order mein hamari priority kya hai? That minimum distance. So minimum is the important thing in the queue. So jo bhi minimum value hogi wo first hogi. Theek hai, to ascending order mein hame data ko kya karna hai? Arrange karna hai aur you can say insert karna hai. Clear? So now we will go for another algorithm that is called A star algorithm. Maybe possible you have learned this A star in your BSc IT or BCA. So we'll see this algorithm. This is the popular algorithm, you can say, for path finding. Many times for shortest path distance, we are using this algorithm only. Even in web-based gaming programming also, in game programming, if you want to find out the shortest path, then we are using this algorithm A star. Okay, so let's see what this algorithm is doing. So up till now, what we are considering in all the other algorithms, we are considering only heuristic function. Clear? So abhi tak humne jo bhi kaam kiya hai, wo heuristic function ke upar kiya, aur usi ko dhyan mein rakh ke hum kya kar rahe the, data ko consider kar rahe the, and based on data, we are finding our path. But in A star algorithm, we are not only considering that heuristic value, but we will considering that distance or age value also. Okay, so that is what the difference between other algorithm and A star algorithm. Okay, so it maintain a tree of path originating at the start node. Okay, so start node se hume wapas traverse karna hai. It extends those path on age at a time. So hamesha wo ek ek age ko consider karke hume aage badhna hai, and whatever the shortest one, that we will consider. ठीक है, और ये कब तक करते जाना है, कब तक हमें लीफ नोड को ट्रावर्स करते जाना है और एक्सपांड करना है, जब तक कि हमको गोल नहीं मिलता. ठीक है, सो व्हाट एवर द गोल इज दैट वी रिक्वायर टू रीच, और उसके हिसाब से हमें वो पाथ चाहिए. नाउ हियर व्हाट हैपन, व्हाट एवर द चाइल्ड नोड, जो हमारा डेफ्थ में जो लास्ट चाइल्ड नोड है, वो सारे ही हमारे जो है वो सॉल्यूशन मिले होंगे. ठीक है, सो उसके बेस पे फिर हमें अपना जो शॉर्टेस्ट पाथ होगा उस हिसाब से सॉल्यूशन को फाइंड आउट करना है. क्लियर हुआ? तो यहाँ पे हम लोग जो फंक्शन यूज करने वाले हैं, दैट फंक्शन इज एफ ऑफ एन इज इक्वल टू जी ऑफ एन प्लस एच ऑफ एन. नाउ व्हाट इज दिस एन? सो एन इज द लास्ट नोड ऑन द पाथ. ठीक है, सो टोटल नंबर ऑफ नोड, सो मे बी पॉसिबल इफ वी आर कंसिडरिंग फर्स्ट नोड देन वी विल वर्क ऑन एफ ऑफ वन, इफ वी आर कंसिडरिंग सेकेंड नोड देन वी विल वर्क ऑन एफ ऑफ टू. क्लियर? ठीक है, देन जी ऑफ एन, व्हाट इज द जी ऑफ एन? इज द कॉस्ट ऑफ द पाथ. नाउ दिस कॉस्ट ऑफ द पाथ मे बी एनीथिंग. अगर हम रियल वर्ल्ड नेटवर्क की बात करें तो मे बी पॉसिबल इट्स अ बैंडविड्थ कॉस्ट, और ये भी हो सकता है कि डिस्टेंस कितना है वो भी मैटर करता है. तो कोई भी एक मैट्रिक
जो भी हम कॉस्ट के लिए यूज कर रहे हैं दैट एनी कॉस्ट मैट्रिक वी कैन कंसिडर एंड दैट वैल्यू वी विल टेक ओवर हियर एज अ जी ऑफ एन. ओके सो जी ऑफ टू मीन सेकेंड नोड का जो भी कॉस्ट है वो यहाँ पे कंसिडर होगा. ठीक है. Then h of n is the heuristic function for each and every node. So heuristic function that estimates cost of the cheapest path from node n to the goal node. Clear? ठीक है. तो हर एक नोड के पास एक ऐसा डेटा है कि जो गोल तक पहुंचाने का कोई नंबर है. ठीक है. कि ये नंबर जो है वो ये नंबर से वो गोल तक पहुंचेगा. ठीक है. सो हर एक नोड जो है वो एक सॉल्यूशन है, यू कैन से. क्लियर? ठीक है. तो दिस वे नाउ वी विल नॉट ओनली कंसिडर दैट ह्यूरिस्टिक वैल्यू बट वी विल कंसिडर ओवर हियर अवर पाथ कॉस्ट ऑल्सो. क्लियर? नाउ हियर व्हेन वी आर इम्प्लीमेंटिंग ए स्टार एल्गोरिदम तो वहां पे दो चीज है, एक है ओपन लिस्ट एंड वन इज क्लोज लिस्ट. नाउ व्हाट इज दिस ओपन लिस्ट एंड क्लोज लिस्ट? सो ओपन लिस्ट कंटेन दोज नोड दैट हैव बीन इवेल्युएट बाय द heuristic function but have not been expanded into successor. Okay, so now अगर हम layman language में बात करें तो वैसे node जिसको अभी तक हमने traverse नहीं किया है that is open. ठीक है. तो वो सारे ही node किस में आएंगे? Open and open list में आएंगे. और closed वाले कौन से हैं? Contain those node that have already been visited. Clear? So that way we are having two list, open and closed. Now we will see the algorithm. Step one. Define a list of open nodes. So now here we require to see the tree structure. के कितने nodes उसके अंदर है and initially what will be my starting or initial state. तो start node के ऊपर हम लोग यहाँ पे अभी focus करेंगे. So now initially open consists only one node that is our start node. Clear? Then after we will check whether the data is that tree structure is empty. Suppose there is no data at all, then we will exit from the loop. ओके. नाउ सपोज अगर हमारे पास डेटा है क्यू जो है वो या फिर डेटा जो है वो एम्प्टी नहीं है. सो इन दैट केस व्हाट वी विल डू, वी विल रिमूव नोड एन विद द स्मॉलेस्ट वैल्यू फ्रॉम ओपन एंड मूव इट टू द क्लोज. ठीक है. इसका मतलब क्या हुआ? जो भी वैल्यू हम रिमूव कर रहे हैं वो रिमूव किया मींस उसको हमने विजिट किया है एंड नाउ वी विल पुट दिस पर्टिकुलर नोड वैल्यू इन द क्लोज लिस्ट. Now we have already visited this. Now whatever the data you have removed or whatever the path you have currently visited, that path state you require to check whether it is goal state or not. If it is goal state, then you require to exit. Otherwise, वापस आपको क्या करना है? Node को expand करना है. How to expand the node? So now we will visit our neighbors. So how we will visit the neighbors? तो जो भी successor node है वो उसको देखेंगे. And if any successor node n is having a goal node, तो वापस return हो जाएंगे. ठीक है. अदरवाइज क्या करना है आपको? सिक्स में जाना है, वापस हमें इसके सक्सेसर नोड को देखना है एंड वी रिक्वायर टू इवेल्युएट द फंक्शन एंड बेस्ड ऑन दैट अगेन वी विल चेक फॉर द डेटा व्हाट एवर द ओपन लिस्ट इज देयर. क्लियर हुआ? तो हमको क्या करना है, एक एक करके जो भी नोड है उसको चेक करना है. नहीं है गोल, देन वी रिक्वायर टू एक्सपांड दैट विजिट एंड देन वॉट एवर द नेबर नोड्स आर देयर उसका हम लोग ह्यूरिस्टिक फंक्शन चेक करेंगे एंड वॉट एवर द लेसर वन दैट पाथ वी विल फॉलो. क्लियर? सो एक एग्जाम्पल लेंगे तो समझ में आएगा. दिस इज वेरी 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 इजी एल्गोरिदम. सो हियर वी आर हैविंग वन एग्जाम्पल where we are, A is my initial node. Okay, so the numbers written on edge represent the distance between the node. ठीक है. तो यहाँ पे क्या आ रहा है कि A और B के बीच का डिस्टेंस क्या है, B और D का डिस्टेंस क्या है, that is already given. So A और B का डिस्टेंस है 6 और B और D का है 2. क्लियर हुआ? सो वट एवर द डेटा रिटर्न ऑन एज दैट इज दैट रिप्रेजेंट्स वॉट योर डिस्टेंस बिटवीन द नोड. देन द number written on node represent the heuristic value. So now what is the heuristic value of B? So B ka heuristic value hai 8. The meaning of this is what? Ki ye B node se hume goal node tak pahunchne ke liye kya cost deni padegi? 8. This is whatever the approach we are using and based on that we are having some heuristic value and the value is 8.
ओके सो वी नोड से गोल नोड तक पहुंचने की कॉस्ट है यहाँ पे 8. क्लियर हो गया सबको? ठीक है, सो यहाँ पे हमें क्या फाइंड करना है, फाइंड द मोस्ट कॉस्ट इफेक्टिव पाथ टू रीच फ्रॉम स्टार्ट स्टेज स्टार्ट स्टेट ए टू फाइनल स्टेट जे यूजिंग ए स्टार एल्गोरिथम. सो नाउ ही दिस इज माय गोल स्टेट. क्लियर हुआ? और हर एक जो नोड है उससे गोल स्टेट का हमारे पास डिस्टेंस है. क्लियर? ठीक है, कि नोड गोल स्टेट से वो पर्टिकुलर नोड कितना दूर है. सो व्हाट इंफॉर्मेशन वी आर हैविंग ओवर हियर, वी आर हैविंग g ऑफ n क्या है आपका, ये 6, 3, 2, 1 जो एज के ऊपर वैल्यू है वो, दैट इज पाथ कॉस्ट. एंड h ऑफ n दैट इज ह्यूरिस्टिक वैल्यू, दैट इज 8, 10, 5, 3, दीज आर द वैल्यूज. ओके, एंड हमें फाइनली क्या कंसिडर करना है, वी डोंट हैव टू कंसिडर ओनली ह्यूरिस्टिक वैल्यू, बट वी रिक्वायर टू कंसिडर ह्यूरिस्टिक वैल्यू प्लस पाथ कॉस्ट. क्लियर? समझ में आया? सो यहाँ पे मुझे b जाने के लिए क्या क्या वैल्यू को कंसिडर करना पड़ेगा यहाँ पे. सो g ऑफ n प्लस h ऑफ n, दैट इज द वैल्यू ऑफ 8 + 6, दैट इज 14. क्लियर हुआ सबको ये? तो b तक पहुंचने की वैल्यू है 14. क्लियर हुआ? सो नाउ वी विल स्टार्ट विद द क्वेश्चन. ठीक है, तो स्टेप वन क्या है आपका, वी विल स्टार्ट विद द इनिशियल नोड. सो व्हाट विल बी माय इनिशियल नोड, ए. ठीक है, ए इज माय इनिशियल नोड. अब ए से जाने के लिए दो रास्ता है, ठीक है, जे की तरफ जाने के लिए दो रास्ता है, बी एंड एफ. सो नाउ वी विल चेक द वैल्यू ऑफ ए टू बी एंड ए टू एफ. नाउ व्हाट इज द वैल्यू ऑफ ए टू बी, ए टू बी का वैल्यू सिर्फ 6 नहीं है, यहाँ पे आपको ह्यूरिस्टिक फंक्शन भी यूज करना है, एंड ह्यूरिस्टिक वैल्यू इज योर लीफ नोड वैल्यू. क्लियर हुआ सबको? लीफ नोड कौन सा है, ए का लीफ नोड है बी, तो ए से बी तक जाने के लिए हमें वैल्यू चाहिए 8 + 6, दैट इज 14. क्लियर? दिस इज द वैल्यू ऑफ ए टू बी. Now what about A to F? So यहाँ पे वैल्यू आ रही है 9. How this is 9? Because now we are considering the age value that is 3 and the heuristic value 6. Always हमें child node है उसकी heuristic value check करनी है. Clear हुआ? क्योंकि यहाँ से हमें अभी goal node पे जाना है, तो उसका heuristic function क्या है वो यहाँ पे. Clear? ठीक है. So now this is 14 and this is 9. Which one is smallest one? तो हमें कॉस्ट इफेक्टिव पाथ चाहिए, कॉस्ट इफेक्टिव, तो कौन सा स्मॉलर वन है, सो ए टू एफ. वेरी गुड, सो ए टू एफ विल बी द पाथ. ठीक है, तो ये वाला हम लोग अभी यहाँ पे कैंसिल करते हैं, एंड नाउ वी विल ट्रैवर्स थ्रू ए टू एफ. क्लियर हुआ सबको इतना? माय पाथ विल बिकम ए टू एफ बिकॉज माय एफ ऑफ एफ इज लेस देन एफ ऑफ बी. क्लियर हुआ? ठीक है, इसलिए हमने क्या डिसाइड किया कि हम एफ से आगे बढ़ेंगे. क्लियर? अब एफ से आगे बढ़ना है. नाउ अगेन आई एम हैविंग टू पार्ट्स, दैट इज जी एंड एच. क्लियर? सो नाउ वी विल चेक द वैल्यू ऑफ ए टू जी एंड ए टू एच. यस, ए एफ जी. ठीक है, ए से एफ तक जाने के लिए कॉस्ट है 3 और एफ से जी तक जाने के लिए कॉस्ट है 1, बट जी तक पहुंचने के बाद गोल तक जाने के लिए कॉस्ट है 5. ह्यूरिस्टिक वैल्यू इज 5. सो 5 + 1 + 3, दैट इज 9. क्लियर हुआ? 5 + 3 + 1. क्लियर हुआ ये? देखो कैसे आया एफ ऑफ जी. तो आपको ए से जी तक जाना है, ए से जी तक जाने के लिए कॉस्ट कितना लगेगा, तो डिस्टेंस तो कवर करना ही है, तो डिस्टेंस कितना कवर करेंगे हम लोग, 3 and 1, दैट इज 4. एंड एज आई टोल्ड यू ऑलवेज वी विल टेक द ह्यूरिस्टिक वैल्यू, दैट इज 5. ओके, चाइल्ड नोड ह्यूरिस्टिक वैल्यू हमें कंसिडर करना है. वाई चाइल्ड नोड? बिकॉज हम जी तक तो पहुंच गए हैं, अब जी से गोल कितना दूर है, 5. क्लियर हुआ? हमको ये 6 को कंसिडर नहीं करना है. यू गॉट माई पॉइंट एवरीवन? ठीक है, तो अभी हमारा जी तक पहुंचने के लिए वैल्यू है 3, 1 and 5. क्लियर? क्लियर हुआ सबको? सेम वे यहां पे हमारे पास दूसरा पाथ है एच, मतलब कि ए एफ और एच अगर इस पाथ से अगर हम आगे बढ़ते हैं तो हमें क्या कंसिडर करना है,
So that time my distance will be A to F 3, F to H 7. तो ये डिस्टेंस कंसिडर करना है और एक एच तक हम लोग पहुंच गए हैं, तो एच से गोल कितना दूर है? 3. ह्यूरिस्टिक फंक्शन उसका क्या है? 3. सो नाउ वी रिक्वायर टू कंसिडर 3, 7 एंड दिस ह्यूरिस्टिक वैल्यू 3. सो ह्यूरिस्टिक वैल्यू ऑलवेज वी विल कंसिडर ओनली वंस. वाई? बिकॉज हम जो लास्ट चाइल्ड नोड तक पहुंच गए हैं वहां से गोल कितना दूर है वही चेक करना है हमें. क्लियर हुआ सबको? ठीक है. एंड दैट वे नाउ माई फंक्शन एफ ऑफ जी विल बी 9. नाउ इफ आई एम टेलिंग एफ ऑफ जी का मतलब हुआ ए से जी और उसका वैल्यू आ रहा है 9, और एफ ऑफ एच मीन्स ए से एच का वैल्यू है 13. तो विच वन इज स्मॉलर वन? द स्मॉलर वन इज जी. वेरी गुड. सो हम अभी ये वाला ही पाथ लेकर आगे बढ़ेंगे ऑफकोर्स. ठीक है. So now if I am taking this path and now I am going ahead with this path, aur uske baad ki value kya hai? A, F, G. And then I am having only one function, that is one node, that is I. Hum mere paas koi option hi nahi hai uske alawa. Theek hai, to mujhe I tak to jana hi padega. Aur I tak ki value kya ho jayegi yahan pe? I tak ki value kya ho jayegi? 8. Very good. How it is 8? बिकॉज अब हम लोग सिर्फ पहले डिस्टेंस देखेंगे. तो डिस्टेंस है 3, 1, 3. क्लियर हुआ? डिस्टेंस इज 3, 1, 3. एंड देन आफ्टर रीचिंग आई गोल तक जाने की वैल्यू है 1. ठीक है. सो नाउ आई कंसिडर दिस 1 ऑल्सो. सो 3, 1, 3, 1, दैट इज 6, 7, 8. सो 8 इज माई फाइनल वैल्यू टू रीच टू आई फ्रॉम ए. What next, students? How many options we are having from I? We are having 3 options. Because up till now, जब तक हम node को visit नहीं करते, हमको पता ही नहीं है कि वहाँ पे J है. पहली बात, पहले तो visit करेंगे तो समझ में आएगा कि यहाँ पे J है और ये हमारा goal node है, क्योंकि इसकी heuristic value 0 है. समझ में आया? जो आपका goal node होगा उसकी तो heuristic value देखो दे ही नहीं है यहाँ पे. क्यों नहीं दिया है? क्योंकि 0 है. Why? Because goal itself, this is J itself is a goal. So goal से goal तक पहुंचने की value तो 0 ही होगी. Of course, you have already reached the goal. ठीक है. And that's why this is 0. But before that, we required to check all other path because currently we don't know which path is there. Okay? तो अभी हमें और J भी आ रहा है कि नहीं वो हमें पता नहीं है अभी. अभी तक हमने उसको visit नहीं किया. Clear हुआ सबको ये? ठीक है. So now I से दूसरे कितने पाथ मिल रहे हैं यहाँ पे हमको? देर आर 3 पाथ्स. ओके. वन इज ई, जे एंड एच. क्लियर हुआ सबको ये? कितने पाथ है? सो वॉट एवर द नोड वी आर हैविंग ऑल द आउट गोइंग नोड्स. नाउ इफ आई एम टेलिंग यू आउट गोइंग नोड मीन्स वॉट, हम लोग कहाँ से आए यहाँ पे? जी से आए. तो जी से जब आ रहे हैं तो ये मेरा इनकमिंग नोड हो गया और उसके बाद जितने भी नोड है वो सारे क्या हो जाएंगे? आउटगोइंग नोड. सो ऑल आर इक्वली इंपॉर्टेंट टू ट्रैवल्स फॉर द गोल. ठीक है. तो यहाँ पे आपको सभी को इक्वल इंपॉर्टेंस देना है क्योंकि अभी तक हमें पता नहीं है कि हमारा गोल हमें मिल चुका है. क्लियर हुआ सबको? तो हाउ मेनी पाथ्स नाउ वी आर हैविंग? 3. क्लियर. सो आई टू ई, आई टू जे एंड आई टू एच. क्लियर हुआ? सो सबसे पहले हम कैलकुलेट करेंगे आई टू ई. जब पहली बार हमने कैलकुलेट किया तो आई टू ई कैलकुलेट हुआ. ठीक है. सो ए टू ई पाथ, ए टू ई, तो एफ ऑफ ई का डिस्टेंस कितना होगा? सो डिस्टेंस, टोटल डिस्टेंस क्या होगा? पाथ कॉस्ट प्लस ह्यूरिस्टिक वैल्यू. पाथ कॉस्ट क्या है आपका? 3, 1, 3, 5. सो दैट इज 6, 7 और 5 हुआ 12 और इसकी ह्यूरिस्टिक वैल्यू है 3, दैट इज 15. वेरी. तो यहाँ पे हमारे पास वैल्यू आ रही है 15 of f of e. क्लियर. जब हम f of j यहाँ पे ले रहे हैं, ठीक है, तो f of j का मतलब हुआ a to j. तो वैल्यू क्या है a to j का? सो वैल्यू इज 3, 1, 3, 3. सो 9 + 1, 10. बिकॉज यहाँ पे उसकी ह्यूरिस्टिक वैल्यू 0 है और यहाँ पे उसको पता चलता है कि इसकी ह्यूरिस्टिक वैल्यू 0 है और ये मेरा गोल नोड है. अब इसको समझ में आएगा. समझ में आया? जब उसको इंटरप्रेट किया जब उसने कि नाउ द वैल्यू ऑफ दिस ह्यूरिस्टिक फंक्शन इज 0. क्लियर हुआ सबको ये?
ठीक है. सो नाउ हियर वी आर हैविंग दिस थ्री पार्ट्स, और वो तीन पार्ट में जब ये यहाँ पे जब आएगा तो उसको समझ में आएगा कि दिस इज माय गोल नोड. क्लियर हुआ सबको ये? ठीक है, तो अब हमारा पार्ट कैसे बन रहा है, ए एफ जी आई एंड जे. और अगर हम बात करें सारे ही आउटगोइंग वैल्यूज की, तो आउटगोइंग वैल्यू है 15, 12 एंड 10, एंड दिस एफ ऑफ जे इज हैविंग द मिनिमम वैल्यू. सो दैट वे वी आर गेटिंग दिस पार्ट. एनी क्वेश्चन इन दिस? हमको क्या करते रहना है, ऑलवेज हमें कॉस्ट के साथ ह्यूरिस्टिक वैल्यू को ऐड करते जाना है, और हमेशा जो हमारा एक लास्ट चाइल्ड नोड होगा उसका ह्यूरिस्टिक फंक्शन वैल्यू ही कंसिडर करना है. क्लियर हुआ? अदरवाइज वी रिक्वायर टू कंसिडर ऑल द डिस्टेंस ऑफ कोर्स. ठीक है, तो यहाँ से यहाँ गए और तब इसका हमने ह्यूरिस्टिक फंक्शन कंसिडर किया, फिर यहाँ से हम यहाँ गए तो इसका ह्यूरिस्टिक फंक्शन चेक किया, फिर यहाँ से यहाँ गए तो यहाँ पे उसका ह्यूरिस्टिक फंक्शन. तो जैसे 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 आगे पढ़ते हैं उसी का ह्यूरिस्टिक वैल्यू हमें कंसिडर करना है. Is there any disadvantage of this particular algorithm? Is there any disadvantage, students? Time consuming? Kaise? We have to visit each node. We have to visit each node, yes. But here we are not actually visiting all the nodes. Okay. Because when I am getting a value lower than the other path value, toh wo path toh humne pura hi nikal diya na yahan pe. We have not visited B, D, C, E, hai na? So in fact, we are actually reduced the node for the traverse, hai na? So this is not time consuming, but yahan pe disadvantage ye hai ki sabse pehle to we are going based on heuristic value. बराबर है, तो whether that heuristic value is proper for that particular question or not, that we don't know. Okay, but we are doing all the things based on heuristic value. And sometimes if your heuristic approach is wrong, it means you have done all the things wrong. Clear? So that is one of the disadvantage. Another disadvantage is what? We are not actually visiting all the paths. Maybe possible from other path we are getting the shortest value. ऐसा भी तो हो सकता है कि आगे जाके मुझे shortest value मिले. पहले मुझे बड़ी value मिल गई है, पर आगे जाके जाके मुझे एकदम short value, मतलब कम value मिल जाए, minimum value मिल जाए, that is also possible. Here I am having 8 and 6, but afterwards I am having only 1, 1, 1, 1, 1. ऐसा भी तो हो सकता है, possible ना? हाँ, बट यहाँ पे तो हमने पहली बार नोड को विजिट करके उसको डिस्कार्ड कर दिया ना, वो दिस इज नॉट माय पाथ. ओके, सो दैट इज व्हाट द लिमिटेशन ऑफ दिस ए स्टार एल्गोरिदम, एंड फॉर दैट वी आर हैविंग अनदर एल्गोरिदम दैट इज कॉल्ड एओ स्टार.